नमस्कार दोस्तों। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। स्वागत है आज के इस न्यू वीडियो में। तो आज हम जानने वाले हैं कि हम अपने जो रोड के जो दो सॉफ्टवेयर डाउनलोड किए थे मैंने, उसको कैसे अपने सिस्टम से पूरी तरीके से अनइंस्टॉल करना है। क्योंकि दोस्तों वो माइक हमने रिटर्न कर दिया है क्योंकि हमें लगा नहीं कि वो वर्थ है उसका। तो अब वो जो सॉफ्टवेयर हमने डाउनलोड किया है उसको कैसे प्रॉपर अनइंस्टॉल करें, और अब मैं क्यों सिखा रहा हूँ ये आपको आगे पता लगेगा। आपको अपने फाइंडर में जाना है और मैकिन्टॉश में, और यहाँ पे सिंपली यहाँ पे आपको आना है और आपको चेक करना है। ये देख सकते हो ये दोनों ऐप है, और इन दोनों को सिंपली कमांड और डिलीट का बटन दबाना है। उसके बाद ये पासवर्ड के लिए पूछेगा, आपको अपना पासवर्ड डाल देना है और ये डिलीट। यहाँ से भी सेम इन दोनों को मैंने डिलीट कर दिया। बट गाइस, ये डिलीट अभी पूरी तरीके से नहीं हुआ है। अगर मैं आपको दिखाऊं, देखो मैं यहाँ से भी एम्प्टी कर देता हूँ बीन में से भी। बट अब देखो गाइस, जब आप साउंड्स में जाओगे तो यहाँ पे देख सकते हो गाइस, जो ये रोड कनेक्ट और रोड कनेक्ट सिस्टम है और रोड कनेक्ट वर्चुअल है, ये सारी चीज़ें अभी भी शो हो रही है। तो इनको कैसे रिमूव करना है, और आपको इसके लिए सिस्टम तो रिस्टार्ट करना पड़ेगा। बट अभी मैं रीस्टार्ट करता हूँ तो भी ये रिमूव नहीं होगा, हमने जबकि सॉफ्टवेयर को पूरी तरीके से डिलीट कर दिया है। तो गाइज, इन ड्राइवर्स को कैसे डिलीट करना है, तो चलिए इनको भी हम डिलीट करते हैं। आपको सबसे पहले मैकिन्टॉश में जाना है, उसके बाद आपको लाइब्रेरी में जाना है, उसके बाद आपको ऑडियो में जाना है, और उसके बाद आपको प्लगइन्स में जाना है, उसके बाद आपको HAL में जाना है, और यहाँ आपको रोड कनेक्ट का ड्राइवर मिलेगा। और इसको गाइज आपको डिलीट कर देना है इस तरीके से। ये भी पासवर्ड पूछेगा आपसे, और ये इस तरीके से हमने इसको कर दिया डिलीट। गाइज, अभी भी आप देख सकते हो ये हटा नहीं है, बट जब मैं सिस्टम को रीस्टार्ट करूँगा तो ये अब हट जाएगा। गाइज, अभी वीडियो डिस्कनेक्ट हो गई। अब दोबारा से हम सिस्टम को रीस्टार्ट करते हैं, उसके बाद देखेंगे कि ये हटता है या नहीं। दोस्तों, मैंने अपने सिस्टम को कर लिया है रीस्टार्ट। वापस से चलते हैं अपने सेटिंग में। पहले इस बिन को हम एम्प्टी कर देते हैं, और वापस से चलते हैं हम अपने सिस्टम सेटिंग में, और यहाँ पे चलते हैं हम अपने साउंड सेटिंग में। और यहाँ पे गाइस आप देख सकते हो आउटपुट में जो रोड कनेक्ट का दो ड्राइवर था वो प्रॉपरली रिमूव हो चुका है। और इनपुट में भी गाइस आप देख सकते हो कि रोड का कुछ भी यहाँ पे नहीं शो हो रहा है। गाइस, मैंने ये ट्यूटोरियल इसलिए बनाई क्योंकि ना प्रॉब्लम क्या होती है, जब भी आप ये ऑडियो ड्राइवर है इंस्टॉल करते हो, ऑडियो से रिलेटेड एप्लीकेशंस कोई भी अपने मैक में या फिर विंडोज़ में भी, ये विंडोज़ में भी सेम प्रॉब्लम है गाइस। अगर आपको वहाँ से भी इसको इसी तरीके से प्रॉपर रिमूव करना पड़ेगा। वो स्टेप्स थोड़े से अलग हैं। अगर आपको वो भी चाहिए तो बता देना मेरे को कमेंट बॉक्स में, मैं उसके लिए भी बताऊँगा। होता क्या है कि आप ये एप्लीकेशंस जब ये डिवाइस यूज नहीं कर रहे होते हो, तो भी ये जो इसका स्पीकर है और जो लैपटॉप का स्पीकर है और माइक है, वो प्राइमरी ड्राइवर उस पर ही सेट रहता है, वो पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर पे। जैसे कि इसमें मेरे में रोड के ऊपर सेट था, तो कोई भी वॉइस कोई भी साउंड नहीं आ रहा था, ना तो ये रिकॉर्ड कर रहा था और ना ही कुछ इसमें से आवाज़ आ रही थी मैक के स्पीकर से। उसका जो रीज़न था दोस्तों वो यही था, उसकी वजह से ही नहीं आ रहा था। तो मे बी आपके भी सिस्टम में इस तरीके के आप इशू फेस कर रहे होगे, तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया ताकि आप अपने सिस्टम से डायरेक्टली यहाँ से जो ड्राइवर्स हैं उसको प्रॉपरली रिमूव करो, और वापस से उसको जो हमारा सिस्टम है वो वापस से अपने प्राइमरी स्पीकर और माइक पे सेट हो जाए। इस वीडियो में इतना ही। होपफुली ये आपके काम आया होगा। मिलेंगे फिर किसी और वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।